हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो गाइस आज हमारे पास कुछ कंप्लेंट है। एक वॉशिंग मशीन की है जिसमें कपड़ा सुखाने वाला चल नहीं रहा है और एक फ्रिज है उसको भी चेक करना है, वो कूलिंग नहीं कर रहा है। बट क्या प्रॉब्लम है वही जाके पता चलेगा। तो चलते हैं हम अपनी कंप्लेंट की तरफ। पत्ते डाला। तो गाइस ये कैलविनेटर का फ्रिज है, 4 से 5 साल पुराना का फ्रिज है। तो इसमें प्रॉब्लम आ रही है कि ये कूलिंग नहीं कर रहा है। 3 स्टार फ्रिज है। तो मैंने चेक किया कि इसकी वायरिंग पूरी चूहों ने काट दी है। जो रिले वोल्पी पे जो वायर लगे होते हैं वो पूरे कट कर दिए हैं। तो उन्हें अभी मैं जोड़ता हूँ थंबल लगा के नहीं। तो फाइनली मैंने थंबल लगा के कनेक्शन कर दिए हैं इसके। अब इसमें एक नई प्रॉब्लम शो हो रही है। ये कंप्रेसर बहुत धीमी धीमी आवाज़ कर रहा है, जैसे कोई ट्रॉली ठक ठक करके चलती है, ऐसे थोड़ी थोड़ी आवाज़ आ रही है इसमें से। फ्रिज तो हमारा कंप्लीट हो गया। अब हम जा रहे हैं वॉशिंग मशीन की तरफ। बस वॉशिंग मशीन में हम पहुंचने वाले हैं अपने लोकेशन पर। बस थोड़ा सा रह गया है। ये LG की वॉशिंग मशीन है। इसमें कपड़े सुखाने वाला नहीं चल रहा है और एक तो इसका एक ढक्कन ये टूटा हुआ है। बता रहे थे ये गिर गई थी वॉशिंग मशीन, इसकी वजह से ढक्कन टूट गया, तो इसकी वजह से ये चल भी नहीं रही है। और दूसरी प्रॉब्लम इसमें है कि ये किसी लेडीज़ का अंडर गारमेंट्स इसे अंदर गिर गया था और ये साफ्ट से चिपट गया था, पूरा फंस गया था, जिसकी वजह से मोटर भी नहीं घूम पा रही थी अच्छे से और बहुत तेज़ आवाज़ करती थी जैसे चलने में। तो इसे अभी निकाल के इसमें ग्रीस वगैरह लगा के इसे दोबारा से लगा देते हैं और ये अच्छे से वर्क करने लगेगी।